আমাদের অবিটুট কালিম্পং এর প্রথম ডেস্টিনেশন হচ্ছে কালিম্পং এর বুকে লুকিয়ে থাকা ছোট্ট একটি গ্রাম ইয়েলবং। 3,500 ফুট উচ্চতা অবস্থিত, 50 থেকে 52টা ফ্যামিলি বসবাস এখানে। আপনারা দেখাবো ইয়েলবং কীভাবে সৃষ্টি হয়েছিল, ইয়েলবং এর আবিষ্কর্তা কে এবং ইয়েলবং গ্র্যান্ড ক্যানিয়ন কে আবিষ্কার করেছিলেন, তার জীবন কাহিনী সব কিছু দেখাবো আপনাদের এই চ্যানেলের মাধ্যমে। দেখতে থাকুন মাউন্টেন পিক চ্যানেল। আমরা এখন নিউ মাল জংশনে, আমাদের গাড়ি চলে এসেছে নিউ মাল জংশন থেকে, আমাদের এখান থেকে যাত্রা শুরু। অবিডুটের প্রথম গন্তব্যস্থল হচ্ছে ইয়েলবং। আমরা গাড়িতে আছি, নিউ মাল থেকে যাত্রা শুরু করলাম। নিউ মাল থেকে ইয়েলবং হচ্ছে 35 কিলোমিটার, আর আমরা আবার ব্যাকে ফিরে আছি ওদলাবাড়ি। ওদলাবাড়ি হয়ে যাব, ওদলাবাড়ি থেকে হচ্ছে 25 কিলোমিটার। আমরা রাস্তা আটকে পড়েছি, রাস্তার সামনে তৈরি হচ্ছে পুরো, অনেকক্ষণ দাঁড়াতে হবে, জ্যাম লেগে গেছে পুরো উপর দিয়ে, পুরো উপর দিয়ে কেটে একদম রাস্তা পুরো ভাঙছে। ইয়েলবং এ অ্যাডভেঞ্চারে সাথ পেতে গেলে আমাকে এই রাস্তা আসতেই হবে। নমস্তে নমস্তে, আজ আমাদের এখানে স্টে ইয়েলবং হোমস্টে। ফ্রান্সিস দা জলের ব্যবস্থা করলেন, শরবত। আমরা জাস্ট ঢুকলাম ফ্রেশ ট্রেশ হয়ে লাঞ্চের টেবিলে। দেখুন লাঞ্চের জায়গাটা, দেখুন শুধু প্রকৃতির মধ্যে লাঞ্চ, সামনেই একদম পুরো নিচে দেখুন গভীর জঙ্গল। দেখুন ফ্রান্সিস দা নিজের হাতে সার্ভ করছেন ভাত আলু সবজি, ডিম সেদ্ধ, পাঁপড়, ডাল, স্যালাড। লাঞ্চের পর একটু রেস্ট নিয়ে আমরা আবার বেরিয়ে পড়লাম, ফ্রান্সিস যে আমাদের নিয়ে গ্রামটা ঘোরাবেন। আমি হাম যা রাহে বোবঘর ওহা সে আচ্ছা ভিউ মিলেগা, আর ওহা ধর চলতে চলতে এক ন্যাচারাল ট্যাটো ভি মিলেগা, উধর ট্রাই করতে আইয়ে স্যার। ইয়েলবং কব সে জানি শুরু হুয়া? ইয়েলবং 68 কে আগে ইধর বহুত সারা জঙ্গল থা, তো হাম লোকালি হাম ইসকো চিউরি বটে বলতা হ্যাঁ, আর ইস ইংলিশ মে ইসকো বাটার ট্রি ভি বলতা হ্যাঁ, জো খানে মে বহুত স্বাদ। কালেবুং কা এক দূরবীন বকার দূরবীন নাড়া হে, উদর কা লোক আর্মি লোগো নে ইদার শিফট কিয়া, উস টাইম পর এসা 16 হাউস থা, 16 ঘর থা, ও 16 ঘর কো ইদার শিফট কিয়া, তব সেই ইদার থোড়া লোগো কা মুভমেন্ট হন্ডার নে স্টার্ট কিয়া। টাইম পর ইধার লাইট নাই থা, রোড কানেকশন নাই থা, আবি তো 2013-23 আজ সে 10 সাল পেলে লাইট আয়া ইধার ইস গাঁও মে, আর আজ সে 6-7 সাল হো গায়া রোড কানেকশন, আর ইহা উস টাইম পর ইধার তো ট্যুরিজম নাই থা, যো ট্যুরিজম ইধার স্টার্ট হো গায়া 2009 সে। ইসকো তিতে বাতি বলতা হ্যাঁ হাম ইসকো বহুত সারা মেডিসিন ভি হতা হ্যাঁ, মেডিসিন কা ইউজ মে আতা হ্যাঁ মেডিসিন ভি, জেসা কি কোরোনা কা টাইম মে ইসকো মরো কে স্যানিটাইজার কা রূপ মে ভি ইউজ করতা হ্যাঁ, আর কিসি কা ব্লাড নিকালতা হ্যাঁ না কাট কা উসমে ভি ইয়ে ইউজ করতা হ্যাঁ, আর ঘর মে থোড়া সা
कुछ गंदा है तो इसको लगाकर मतलब उस हटा सकते हैं। और इसको हम मेनली ऐसा करते हैं, अगर ब्लीडिंग होता है ना ऐसा लगाते हैं, बंद हो जाता है, बंद हो जाता है। और आपको ऊपर चलते चलते वो हो रहा है ना सांस का प्रॉब्लम, ये इसको लगा लीजिए आप नाखून में, थोड़ा सा हल्का फील होगा। अच्छा लीजिए, और कुछ नहीं होगा ना? कुछ नहीं होगा, ये बहुत सारा दवाई है ये। हाँ, क्या नाम है इसका? तीते पाती बोलते हैं हम, तीते पाती। लीजिए सर, ये मीन टाइप है, गंदा सेंग भी अच्छा है। लीजिए देखो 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 नाके लगी है, देखो नाक में ऐसा ठूसना पड़ेगा, ठूसना पड़ेगा। अब मेरा तो नाक जल रहा है ऐसे। लगा लीजिए नाक हम, लगाइए, चलते चलते आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा। चलिए आपको जिम नहीं जाना पड़ेगा, आपको कोई एक्सरसाइज नहीं करना पड़ेगा, खुद होता है, चलते रहो चलते रहो। हम लोग इस अनेक ऊपर चले आसछि ভিড় দেখার জন্য, ফ্রান্সিস বেশ মজার মজার কথা বলতে বলতে আমাদের ভুলিয়ে দিচ্ছে কষ্টটা। পাহাড়িয়া টগর वनमारा बोलता है, और ये अभी देख रहे हैं ना व्हाइट व्हाइट, इसका कलर ना बहुत सारा नीला भी होता है, और ये इंडिकेटर का काम करता है। जो ये मतलब सूखा में जहाँ पर कम मॉल है वहाँ पर ये व्हाइट होता है, और जहाँ पर ये बहुत सारा ब्लू होता है वहाँ पर बहुत सारा उस जमीन का बहुत सारा मतलब क्या होता है फल देता है उस जमीन से, जमीन में ये जितना व्हाइट है वहाँ पर फल नहीं देता है, और जितना ब्लू होता है उस जमीन में बहुत सारा खाद होता है। क्या नाम है इसका आजकल? बनमारा इंडिकेटर है ये, बनमारा इंडिकेटर का काम। कत बोलिए तो हम अनेक कपड़े चले एलम, कत सुंदर व्यू देखो पहाड़े। आम है, हम मीठा सा झाड़ बोलता है ये। हाँ, और ये इसका टेस्ट ना थोड़ा मीठा मीठा होता है, टेस्ट कीजिए सर। अच्छा ये वाला मीठा मीठा होता है, आप भी कीजिए सर। मैम आप भी कीजिए, मीठा झाड़ बोलता है, आपका बेटी को भी कीजिए। इसका काम ना सर, अगर आपका टीथ दांत दर्द करता है ना और कीड़ा लगता है ना, उसको चपा कर डालने से इतना जल्दी मतलब वो दर्द खत्म हो जाता है। दीजिए दीजिए, हमको तो प्रॉब्लम है, दर्द कम होता है, मिटा है पूरा। लेकिन जो दांत में जहाँ पर है ना दर्द, वहाँ पर लगाने से अभी कभी कम हो जाता है। हमको दीजिए और चलिए, आने का टाइम नहीं है, चलिए थोड़ा घर जाते हैं। इसको क्या बोलते बोले? मीठा घर, मीठा घर। अभी आइए इधर आइए, एक जन का हाथ दीजिए, हम टैटो मिल गया, हमको टैटो लगाना है, टैटो किसको लगाना है? आपका हाथ दीजिए, ऐसा कीजिए। ये है नेचुरल टैटो, अगर आप फिर आपको ऐसा करने से तो जाएगा, इसमें कोई इफेक्ट नहीं होगा। मारो
ऐसा आएगा, इसमें थोड़ा कम है, ये टाइप का होगा टैटो, नेचुरल टैटो। आपको भी आपको लगाना है सर? देखो किशुंदा का टैटो में तो छाप हो गया, ब्यूटीफुल। आइए अभी यहीं पर बैठ कर थोड़ा योगा करके चलते हैं सर रिटर्न। क्या है जगह का नाम? बोबो घाट। बोबो घाट, बोबो घर, बोबो घर। यानी ऐसे क्या था व्यू देखते वो देख रहे हैं? गेसोक बोलते एक गांव है, वहाँ पर ऐसा ही 150 हाउस है और ये लंगरब है बीचों में है, वहाँ पर ऐसा ही 50 हाउस है और ये एल्बम है, इसमें भी 50 है। यही एल्बम है? तो यही एल्बम। हाँ हाँ अच्छा। और दिख रहे आगे उतला बाड़ी एकदम के पीछे उतला बाड़ी, ये दिख रहा है मंगजिंग, आप जा रहे हैं ना से दिख रहे टावर भी और दूर में एक छोटा। हाँ हाँ टावर पीछे। हाँ मंगजिंग। अच्छा मैंगजिंग, आप उधर जा रहे हो परसों ना इधर? ये ऊपर सन्यासी डारा बोलता है, सन्यासी डारा। हाँ सन्यासी डारा जैसे बरबोट लोलेगांव काफेर लाबा बेदोंग सिक्किम चाइना सब इधर। हाँ जी इधर से रास्ता है क्या जाने का? इधर से हाँ रास्ता है, ऐसा छोटा रास्ता है और मेन गाड़ी का उस तरफ से। अच्छा उस तरफ से। यहाँ पे हम लोग थोड़ा रेस्ट लेंगे। ये ब्लैक जैक बोलता है, हम तो छोटा में इसको खेलते हैं सर। जैसा कि अभी हमास का युद्ध हो रहा है इजराइल और हमास, तो बम छोड़ता है मैम देखिए अटक जाता है अटक जाता है। आपको भी नहीं ऐसा करके देना पड़ेगा इसका पूरा अटक गया, आपको भी लगाएंगे। ओहो हाथों में पड़ गया। फ्रांसिस जी खूब मजार मानुष, खूब हासे, निजे खूब हासे, हासा तो खूब पसंद करें। जैक आप चले एलम अनेकटाई उपरे, खूब सुंदर व्यू। एखे हमें किचुक्षण बसब तपर आबा नीचे नेमे जाब। देखो कि मेडिसिन कराचे व्यायाम कराचे उन्नी नेचुरल का मजा लीजिए, शांति अनुभव होता, शांति आएगा आपके पास। यहाँ से एक शुद्ध हवा है, इसी हवा में आपको बहने दीजिए, चारों तरफ जंगल है। थैंक यू राइजी। और नीचे एक छोटो घर छिल, राइजी के बोले एक चा बनाने के लिए, এত উপরে রাজি ম্যানেজ করে নিয়ে চলে এলেন চা, গরম গরম চা, অসাধারণ জায়গায় অনেকটা চা। বাপ রে বাপ, কাপগুলো কি সুন্দর। থ্যাংক ইউ দিদি, থ্যাংক ইউ। আর শুনে না, আম 100 রুপিস রাজি কো দে দে রা, লে লিজিয়েগা। আপনাদের পুরো বিবরণ করে দেখালেন মিস্টার ফ্রান্সিস রায় ইয়েলবং কীভাবে তৈরি করেছেন। এখন প্রচুর ট্যুরিস্ট আসে ইয়েলবংয়ে, খুব সুন্দর জায়গা, শান্তির জায়গা। এখানে এলে সব প্রকৃতির মায়া করলে আপনি সব ভুলে যাবেন, কিছুই মনে থাকবে না আপনার। এত সুন্দর জায়গা, আমাদের এখানে দুদিন থাকবো, মানে কনস্ট্যান্ট বসে নিই, আমরা জাস্ট লাঞ্চ করে একটু রেস্ট নিই, আবার উনি আমাদের নিয়ে চলে এলেন একটা জায়গায়, আমরা বসে আছি একটু অনেক ওপরে, খুব সুন্দর ভিউ দেখা যাচ্ছে এখান থেকে। দেখুন কমলা লেবু খুব ছোট সাইজ, ডিসেম্বরে নাগাদ একটু বড় হয়ে যাবে।